ओ नो, ओ नो, मेरे हल्का को तो मगरमच्छ ने बंदी बना लिया है। ओके, हम हल्का के उसके बड़े भाई को बुलाते हैं। ओके, कॉल करता हूँ उसको। ओके, आ जाओ। ओ आ गया। चलो मगरमच्छ को मारते हैं। चलो जल्दी से। ओ मारो मारो और गोली मारो और मारो, इसके जमड़े पे मारो, इसको भी मारो। ओके, थैंक यू भैया, थैंक यू। चलो मगरमच्छ मगरमच्छ मर गया। ओके, चलो इसको ट्रक पे लोड कर देते हैं। जाओ अब ट्रक पे जाओ, इसको जंगल में फेंक के आना। ओके, थैंक यू। जाओ हल्क, बैठो अपने घर पे, यहाँ पे अपने भाई लोगों के पास। यहाँ पे सुपरमैन लोग भी हैं। ओके, वाह, हल्क के पास तो अम्ब्रेला भी है बच्चों। वाह, बहुत बढ़िया। चलो हम आगे चलते हैं। और वाह, यहाँ पे तो एक सी स्कूटी है बच्चों के, बहुत बढ़िया। ओ नो, यहाँ पे क्या हो रहा है? ओ नो, ट्रेन पे तो जानवर घूम रहे हैं बैठ के। ओ नो, ओ नो बच्चों, अब इसको तो भगाना पड़ेगा हमको। ओके, पहले हम ट्रेन को रुकवाते हैं। ट्रेन को रुकवाते हैं हम पहले। रुक जाओ ट्रेन को, ये तो जानवर ट्रेन पे बैठ के घूम रहा है। चलो इसको मारते हैं बंदूक पे। ओके, ओ नो, हमारा ट्रेन भी पलटी हो गया बच्चों। ओ नो, जानवर बहुत बड़ा था, हमारा ट्रेन को भी पलटी कर दिया। ओके, चलो जानवर तो मर गया बच्चों। अब हम जानवर को लेकर चलते हैं अपने ट्रक पे। ओके, आ जाओ ट्रक पे, जाओ इसको जंगल में छोड़ देना। ओके ओके, चलो ट्रेन अपने जगह पे है बच्चों। चलो और देखते हैं। ओ नो, यहाँ पे तो आर्मी ट्रक है। आर्मी ट्रक को शेर लोग घेरे हुए हैं आगे पे। ओके, चलो इसको भी बंदूक से मारते हैं। आर्मी वाले लोगों के पास बंदूक है बच्चों के, बहुत बढ़िया। चलो ये जानवर लोगों को मारते हैं बच्चों। यहाँ पे शेर और भालू है। ओके, इसको मार के भगाते हैं। बूम, चलो इसको भी मारते हैं, इसको भी मारते हैं। बूम, चलो मर गया ये भी। इसको भी ट्रक पे फेंकते हैं। ओके, जाओ आप दोनों भी जाओ, आप दोनों भी जाओ इस ट्रक पे। ओके, जाओ इसको जंगल में फेंक देना। हमने तो जानवर को मार दिया बच्चों। चलो अब आर्मी ट्रक को लेकर चलते हैं। वाह, बहुत बढ़िया। ओ नो, यहाँ पे तो ट्रेन है, ट्रेन है बच्चों। चलो ट्रेन को चालू करते हैं। ओ नो, ट्रेन कहाँ गया? ओ नो, ट्रेन तो पटरी छोड़ के भाग गया। ओके, चलो देखते हैं यहाँ पटरी कहाँ गया। ओ नो, यहाँ पे तो बैलगाड़ी लेके जा रहा, पटरी को चोरी करके रिक्शा खींचते हुए लेके जा रहा है इसको। ओ नो, रुको मैं पुलिस को कॉल करता हूँ 100 नंबर पे बच्चों। 100। हाँ पुलिस अंकल, पटरी लेकर भाग रहे हैं चोर लोग, बैलगाड़ी पे और रिक्शे पे हैं इन लोग। ओके, आप आ जाइए जल्दी से। चलो देखते हैं। वो देखो बच्चों, लेके जा रहे हैं हमारे पटरी को। ओके, पुलिस अंकल आ गए हैं, बहुत बढ़िया। एक्सीडेंट हो गया इस दोनों का। ओके, बहुत बढ़िया। चलो आप उड़ जाओ। पुलिस अंकल ये लेके भाग रहे हैं हमारे पटरी को। ओके, अब गिरफ्तारी तो हो गया है। ओके, अब हमारा पटरी लेकर चलते हैं बच्चों। चलो, आ गया हमारा पटरी। ओके, हम ट्रेन को लेके